बस्मीम आज मैं अपने इस वीडियो मैसेज के ज़रिए से पिछले कई हफ़्तों से एक टीवी चैनल के एंकर हैं इमरान ख़ान उनकी तरफ़ से मुसलसल वज़ी अंजाब सरदार स्मान बुज़दार साहब के ऊपर अपने यूट्यूब चैनल के ज़रिए से इल्ज़ाम तराजी दशनाम तराजी और उनको मलाइन करने की उनको रिग्रेट करने की उनको रिप्रोच करने की और उनको वेलीफाई करने की जो कोशिश की गई और मुसलसल हो रही है मैं आज मजबूर उसका जवाब आपके सामने रख रहा हूँ मेरी इमरान खान से कोई तो बहुत क्लोज ताल्लुक़ नहीं है मेरा ना बल्कि मेरा उनके साथ कभी उठना बैठा भी नहीं है लेकिन मैं उनको बुनियादी तौर पर लाइक करता था कि वो जनाब अच्छे तरीके से एक एंकर की हैसियत से अपना फिजा सर अंजाम देते हैं और मैंने आज से सात आठ दिन पहले तकरीबन पच्चीस तारीख को उनसे रबता करके उनसे गुजारिश की थी कि आप जिस प्रैक्टिस के ऊपर इस वक्त लगे हुए हैं आई थिंक ये एथिकली और लीगली ये दुरुस्त नहीं है आप बैठ के इन चीज़ों को डिस्कस करें और इस अंदाज से जो है वो किसी की ज़ात के ऊपर उस ऑनरेबल शख्स के ऊपर कि जो पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे का चीफ एक्जेक्टिव है सबसे बड़े सूबे का वज़ी अल है उनका आप, आप जिस तर्ज़ तहातों के ज़रिए से अपने यूट्यूब चैनल के अंदर अपनी वीडियोज़ के अंदर उनको मुहािब करते हैं और उनकी और उनके खानदान के हवाले से जो आप जनाब किस्म के तराशी और दशनाम तराजी कर रहे हैं को तरीके का ठीक नहीं है तो उन्होंने मुझसे कमेंट किया कि मैं नेक्स्ट कोई वीडियो नहीं लाऊंगा जब तक आपसे मीटिंग नहीं हो जाती है मुलाकात नहीं हो जाती लेकिन उसके बाद भी फिर उन्होंने मैं कल दो के करीब वीडियोज़ अपलोड कि तो मैं भी यूट्यूब के जरिए से जो है उसका जवाब दे रहा हूँ एक तो तर्जमान पंजाब हकूमत की हैसियत से भी दूसरा वजीरा पंजाब सरदार स्मान फुलदार साहब के वली की हैसियत से भी दोस्त की हैसियत से भी मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान साहब आपने तो जिस अंदाज से ऊस्मान फुजदार साहब को मुखातिब किया अपनी तमाम वीडियोस के अंदर एक तो ये इतहाई गैर इंसानी और गैर गैरखिला है अल्लाह पाक जिसको इज़्ज़त देता है यह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी फरमान है उसकी इज़्ज़त करो अंटिल क्या इसके के कोई अदालत उसको मुजरम उसको गुनागार करार ना दे दे आपका यह हक़ नहीं है कि आप उसके मतलब इस अंदाज़ से मुखातिब हों तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप पचहत्तर सौ जो है वो वीडियोज़ अपलोड करें लेकिन जिसको अल्लाह नेत दी है और अल्लाह ने उन्होंने इज़्ज़त दी है ये इज्जत ना मेरे खाते में आई ना आपके खाते में आई आज वो वजी अला पंजाब हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे के चीफ़ एग्जीटिव हैं तो ये अल्लाह ने उनको इज़्ज़त दी है तो आप काइंडली ज़रा एक अच्छे एंकर की हैसियत से भी आपका फ़र्ज बनता है कि अगर आपने इल्ज़ाम भी लगाना है तो कोई बंदा मुखातिब इज़्ज़त और एहतराम से करता है वो कोई मुजरम नहीं है नवाज़ शरीफ साहब की तरह वो हती है मुलजम भी नहीं है कि किसी अदालत के अंदर या किसी एहती इन्वेस्टिगेटिव अदारे या किसी प्रोसिक्यूशन के अदारे के अंदर जनाब उनका केस चल रहा हो तो आप से गुज़ारिश है कि अपनी अदालत से जाकर खुद ही वकील सफाई बन जाना खुद ही वकील इस तकासा बन जाना खुद ही जरा करना खुद ही इल्ज़ाम लगाना खुद ही जनाब फिर उसके बाद फैसला दे के दूसरे की इज़्ज़त छाल देना ये कोई अच्छी रवायत नहीं है इस तरह अगर अदालतें सजना शुरू हो गई तो हर बंदा दूसरे के खिलाफ जो वो अदालत से जाके और इस यूट्यूब के ज़रिए से और सोशल मीडिया के जरिए से हर एक इज़्ज़ का जनाजा जो है वो निकाल सकता है आपके मतलब भी लोग सवाल पूछ सकते हैं आपके हवाले से भी आपकी हस्ट्री आपके बैकग्राउंड के हवाले से भी हर कोई उठ के जनाब वंदाज से चलाना शुरू हो जाए तो ये एक शुतर बे महारत के कार होता है और दूसरी चीज़ इज़्ज़त और जिल्लत के फैसले ज़मीनों पर नहीं होते इज्जत और जिल्लत के फ़ैसले आसमानों पर होते हैं और आसमानों पर बैठा इज़्ज़त और जिल्लत के फैसले नीयतों की बुनियाद पर करता है वो तो्ज्ज्ज्ज्ज् मंतशा कदीर इज़्ज़त और ज़िल्लत के फैसले इंसानों के हाथ में होते तो हर इंसान जो है ना जीरो ख़ार फिर रहा होता है क्योंकि हर इंसान को नफरत करने वाले नापसंद करने वाले और उसके दुश्मन जो है वो पूरी दुनिया में हर इंसान के मौजूद हैं तो आप अगर ये समझते हैं कि आपकी इन वीडियोज़ के ज़रिए से वजीर अ पंजाब सरदार स्स्मान बुजार साहब की इज्जत में कोई कमी आ जाएगी तो मैं ये समझता हूँ कि यह आपकी जनाब खुशफहमी और गलतफहमी है तीसरी चीज़ ये है आप माशा इतने हक और सच के अपने अलमबरदार बनते हैं अच्छा बोलना भी अच्छी चीज़ है अल्लाह ने आपको जो है ना अच्छा बोलने का गरफन गुड़ सुर दिया है अच्छी चीज़ है लेकिन सच बोलना उससे ज़्यादा अच्छी चीज़ होती है अच्छा बोलो अच्छे अंदाज से बोलो और सच बोलो और हक बोलो और अगर आप समझते हैं कि आप ये सारी चीज़ें सच्ची हैं तो इस तरह इज्जतों के इल्जाम लगा के दशनाम तराजी करके जनाजे निकालना ये कोई किसी मजहब के अंदर किसी रवायत के अंदर किसी तहजीब के अंदर किसी तमदन के अंदर और किसी खानदान के अंदर ये तरबियत और तरफी नहीं की जाती आपके पास अगर अपरूज़ है तो आप सात और आठ वीडियो निकाल चुके हैं तो जनाब आप जाएँ अदालत के अंदर आप अदालत में क्यों नहीं जा रहे आप अदालत में जाएँ अगर आप अदालत में नहीं जाते आप नायब में नहीं जाते आप इन्वेस्टिगेटिव अदारों के पास नहीं जाते तो जनाबे वाला ये आप अपनी ज़ात के ऊपर भी अपनी शख्सियत के ऊपर भी और अपनी तरबियत के ऊपर भी आप सवालिया निशान खड़ा कर रहे हैं साथ आपने चला दी वीडियोज इन दो महीनों के अंदर तो जनाब आप जाते जाके सुप्रीम कोर्ट के अंदर हाई कोर्ट के अंदर सेशन कोर्ट के अंदर एहसाब एहतसाब अदालत के अंदर आप जाके जनाब दरख्वास्त देते लेकिन ये तरीक़ार नहीं है जो आपने अडॉप्ट किया है मैं आज आपके तमाम सवालों का जवाब दूंगा वन बाय वन दूंगा और फिर उसके बाद मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि यह तौर तरीका अगर हर कोई अडॉप्ट कर लिया तो ये बनाना रियासत बन जाएगी ये सोशल मीडिया बंदर के हाथ में माचिस के मजदाक इसकी हैसियत बन जाएगी हर बंदा उठ के दूसरे के मुतिक अदालत से जा के वकील सफाई बन के वकील तदासा बन के जरा करके फैसला सुनाता फिरेगा अब मैं इमरान खान साहब आपको वन बाई वन जितने आपने सवाल उठाए उनका जवाब दूंगा और हर जवाब के साथ जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट होगा वो मेरी इस वीडियो में आपके साथ बिल्कुल जनाब मेरी स्क्रीन में आप देख सकते हैं स्क्रीन पर मौजूद है और मैं आपके सामने दिखाऊंगा भी तो मेरी पूरी पाकिस्तानी कौम से गुजारिश है कि वो सारे फैक्शन फिगर्स को वो देख लें उसके बाद वो फ़ैसला करेंगे कि येलो जर्नलिज़म या ब्लैक जर्नलिज़म क्या होती है और क्या नहीं होती इमरान खान साहब पहले आपने एक चीज़ का बड़ा ढंडोरा पीटा कि सरदार उसमान फुलदार साहब ने अपने तहसील नाजम के दौर में अपनी तहसील का सारा रिकॉर्ड करवा दिया कि जिसकी वजह से उनकी करप्शन के और उनकी बद्यांती के सारे प्रूफ जो है वो हाक, हाकस्तर हो गए मैं हैरान हूँ आपकी इन्फॉमेसन के ऊपर आप तो माशा दावेदार भी हैं अपने रवैये से अपने जेस्चर से कि आप बड़े विजिलेंट सहाफ़ी हैं आप बड़े बाबर सहााफ़ी हैं आपको इतना नहीं पता कि किसी किस्म का कोई ऐसा वाक़ा कोई ऐसा इवेंट दो हज़ार बारह तक सदार गुजार साहब तहसील नाजम रहे किसी किस्म का को कोई ऐसा वाक़ा जहाँ वो नमदार नहीं हुआ कोई ऐसा वाक्य जो है वो रुए ज़मीन पर तहसील कबायली इलाका जात का रिकॉर्ड का जलने का जिसका प्रूफ ये है कि ये उस तहसील की जो एडमिनिस्ट्रेशन है उन्होंने ये सर्टिफिकेट दिया हुआ है उस पर क्लियर कट लिखा हुआ है कि किसी किस्म का कोई रिकॉर्ड जलने का वाक़ पूरी हिस्ट्री के अंदर कोई ऐसा वक़ू पसी नहीं हुआ मैं हैरान हूँ पता नहीं आपको किन चिड़ियों ने और किन कौों ने आपको जो है ये रिपोर्टें दी हैं आप जनाब बड़ा सीना सफर के इतना काला झूठ सफ़ेद और काला झूठ जो है ना वो आप बोल रहे हैं और सरदार साहब की इज्जत उछालने की आपने नाकाम और लामराद कोशिश की दूसरा सवाल आपने कहा जी कि उस्मान फुजार साहब ने कबायली इलाका जात के जो प्रोजेक्ट्स हैं ट्राइबल एरिया डिवेलपमेंट प्रोजेक्ट इसके अंदर जनाब करोड़ों रुपए की जो है वह करप्शन की हकीकत यह है कि टी ए डी पी ट्राइबल एरिया डिवेलपमेंट प्रोजेक्ट ये बुनियादी तौर पर एन आर एस पी एक तंजीम है नेशनल रूरल स्पोर्ट प्रोग्राम जो पूरे पाकिस्तान के अंदर जो है वो रूरल एरियाज़ के अंदर जो वो चलता है और ये कम्यूनिटी बेस्ड प्रोजेक्ट है और इसमें एटी परसेंट जो है वो हकूमत जो है वो पैसा शामिल करती है और ट्वेंटी परसेंट जो है ना वहाँ पर कम्यूनिटी बेस्ड ऑर्गनाइजेशन बनती हैं मकान लोगों की गाँव की देहातों की कस्बों की वो ट्वेंटी परसेंट पैसा जो है ना वो देते हैं फिर उसके बाद जो ये प्रोजेक्ट शुरू होता है और इतना टाइट चेक बैलेंस है इसका कि इनकी टी की अपनी वेबसाइट है उस वेबसाइट पे जियो टैगिंग और टाइम टैगिंग के साथ एक एक प्रोजेक्ट की एक एक नीटी गिटी जो है मौजूद है एक एक डिटेल मौजूद है कि प्रोजेक्ट कैसे एग्जीक्यूट हुआ उसकी तस्वीर मौजूद है उसके अखराज मौजूद हैं और ये अभी साइट पे पूरी उसकी जनाब वेबसाइट का जनाब एड्रेस इस वक्त चल रहा है किसी मेरे पाकिस्तानी दोस्त ने और भाई ने अगर जाना है तो आप जनाब ट्राइबल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम की इस वेबसाइट पर चले जाए कोई भी प्रोजेक्ट होगा उसकी एक एक डिटेल या उन्हें मिल जाएगी मैं हैरान हूँ कि आपने किस तरह इल्ज़ाम लगा दिया कि इतने सख्त चेक एंड बैलेंस के साथ जो ट्राइबल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम के जनाब प्रोजेक्ट्स हैं उसके अंदर उस्मान फुजदार साहब या उनकी टीम ने जो है वो करोड़ों रुपए की करप्शन कर ली कि जो पॉसिबल ही नहीं है बिल्कुल पॉसिबल नहीं है तीसरा सवाल आपने कहा कि जनाब 250 मिलियन रुपए का ठेका मोहसिन कोरिजा नामी एक ठेकेदार है कि जो उस्मान फुजदार साहब का हमसाया है यार हमसाया होना कोई जुर्म है अगर मेरा कोई हमसाया होगा और वो किसी सरकारी या गैर सरकारी ठेकेदार होगा मुलाजम होगा वो अगर कोई किसी किस्म की करप्शन करेगा कोई दो नमरी करेगा कोई टकेमारी करेगा उसका तो मेरे ऊपर तो नहीं बिलता इमरान साहब आपके ऊपर भी अगर आपका कोई भाई आपका कोई अजीज़ आपका कोई रिश्तेदार या आपका कोई हसाया वो इसी किस्म की कोई हरकत करे तो मैं जनाब उठ के आपके ऊपर इल्जाम लगा दूजिए आपके हमसाए ने यह किया हकीकत यह है कि इसी मौसम को रिजा इस एक सकीम थी सीमेंट फैक्ट्री था जिंदा पीर रोड उसके हवाले से कोई शिकायत आई वजी अल पंजाब सरारान वजदार साहब को कि उसमें कोई जनाब स्टफ़ जो है वो इंतहा सब स्टैंडर्ड इस्तेमाल हुआ है और काम भी जो है वो सब स्टैंडर्ड हुआ है तो ये ऑन रैकेट बता रहा हूँ इसकी भी एफ आई आर जो है वो आपके सामने स्क्रीन में आ रही होगी कि पाँच मई दो हज़ार बीस इसी साल में उसी मौसम को रेजा के ख़िलाफ़ पंजाब हकूत की हदायत के ऊपर जनाब एफ़ आई आर जो है वो काटी गई थाना एंटी करप्शन डेला गाजी खान में तो अजीब वरीब मौसन है एक फर्द का या उस्मान फुजार साहब का अजीबो गरीब जनाब उनका वेलफियर या हिस्सेदार या पार्टनर है कि उसके खिलाफ उस्मान बुजार साहब जो है एफ आई आर काट रहे हैं तो आपको ये इल्ज़ाम भी जाना मैं समझता हूँ कि इंतहाई झूठ और फ्रेब के ऊपर मबनी है अगला क्वेश्चन आपने पूछा जी किस्मान बुजार साहब के भाई ताहिर गुजार साहब कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर को अपने डेरे में बुलाते हैं और मुख्त स्कीमों को अफताह करते हैं इमरान साहब आप एंकर हैं अगर आप पॉलिटिशन होते हैं तो शायद ये क्वेश्चन ना करते मैं अब लाहौर के अंदर वजीर अखलाक की हिसियत से अपनी सारी जिम्मेदारी पूरी करता हूँ लेकिन मेरा ही कॉन्स्टिटुंसी मेरा एक हल्का है उस हल्के को लुक आफ्टर मेरी भाई ने मेरे बेटे ने या मेरे किसी जनाब अजीज ने उसका सारा लुक आफ्टर करना है सारे मामला चलाने होते हैं अगर उस्मान गुजदार साहब के जो चीफ एग्जीटिव हैं सूबे के वज़ी अला पंजाब है अगर वो अपने सारे हल्के को इग्नोर करके पूरे पंजाब को एक डील कर रहे हैं तो पीछे उनकी पॉलिटिक्स को और उनके हल्के की लुकआफ्टर करने को उन्हीं के फैमिली के किसी फर्द ने जा चीज़ों को मैनेज करना इसके बाद आपने क्वेश्चन पूछा जी कि उस्मान बुजार साहब ने अपने भाई जाफर बुजदार साहब को डीजी खान रवाना किया और उन्होंने डीजी खान सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की सॉफ्ट लॉन्च की ये तस्वीर अभी साथ चल रही है इस तस्वीर के अंदर हमारे हनीफ पताफी साहब हैं एडवाइज़र हैं उनके साथ हमारी जनाब एम पी ए हैं डॉक्टर शाहीना नजीब खोसा साहबा वो मेन फर्द के तौर पर खड़े हैं और उसमान बुजदार साहब के भाई दूर से सेकंड या थर्ड लेवल पे खड़े होकर सर ऊपर हाथ रखा हुआ है असल फीता जो काट रहे हैं वो हनीफ पताफी साहब काट रहे हैं तो मैं समझता हूँ कि इमरान साहब को उसको आपको इस पर भी थोड़ा सा ख्याल और थोड़ा सा ख्याल रखना चाहिए था ये सवाल पूछते हुए इसमें भी कोई जान नहीं है इसमें भी किसी किस्म की कोई हैसियत नहीं है ये भी आपने बिल्कुल मैं समझता हूँ कि कुछ बहुत जी हालात निकालने की कोशिश की है अदरवाइज जो है ना ये आपके सामने फोटो जो है वो सारी पिक्चर क्लियर कर रही है फिर आपने एक इल्ज़ाम लगाया उस्मान बुज़दार साहब ने अपने भाई उमर बुजदार को गलत इलीगल और आउट ऑफ द रूल प्रोमोशन दी बॉर्डर मिलिट्री पोलीस के अंदर तो जनाब इसकी भी आप कहानी सुन लें पूरी पाकिस्तानी कौम सुन लें कि कितना बेसलेस किस्म का इल्ज़ाम था उमर बुजार साहब उन्नीस सौ चौरानवे को भर्ती हुए बॉर्डर मिल्ट्री पॉलिस के अंदर और चौदहवें ग्रेड में थे उस वक्त से लेके अब तक वो इस ग्रेड पर मौजूद थे और उनके अलावा जितने मुलाजमीन भर्ती हुए सारे के सारे पिछले 21 सालों से कोई प्रमोशन नहीं थी किसी किस्म की कोई प्रमोशन का स्कूल नहीं था इतना बड़ा जुल्म था यह कि जिसकी इंतहा कोई नहीं फिर दो के अंदर इनकी प्रमोशन के बायदा रूल्स बने दो को उस्मान बुजदार साहब जो है वो वजीर अला पंजाब नहीं थे ना ही अल्लाह पाक जनतुलफरदोस में जगह दे सरदार फतेह खान बुजदार साहब के वहाँ पर वजी अल थे दो हज़ार नौ में दो हज़ार नौ में वज़ी अल थे ये नाम ने हाथ हादम अला शिबा शरीफ साहब उनके दौर के अंदर ये सारे प्रमोशन के रूल्स बने आपने एक सवाल पूछा इमरान ख़ान साहब कि वजीर अ पंजाब सरदार षमान गुजार साहब ने दो किलोमीटर के राउंड अबाउट अपने एरिए में पच्चीस से ज़्यादा स्कूल बना दिए अट्ठाईस स्कूल बना दिए और हर अपने जानने वाले किसी डेरेदार को जनाब उसको राज़ी किया और उसके डेरे पे जनाब स्कूल बना के और वहाँ पे कोई मुलाजिम नहीं है कोई टीचर नहीं है कोई क्लर्क नहीं है और फिर एक फ़र्द का नाम लेकर कि जो एक कारकुन हुआ वजीरा पंजाब सरदार उस्मान बजदार साहब का कि जनाब वो सारों से जनाब पैसे लेकर उनकी तनखाएँ लेकर जहाँ वो मामला चला रहे हैं मुझे इतहाई अफसोस है आपकी इन्फॉमेसन के ऊपर भी बड़े अफ़सोस से मुझे कितना पड़ता है कि इस इक्कीसवीं सदी के अंदर कि जिसमें आज का सोशल मीडिया का और यूट्यूब का और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का दौर है एक ले मैन के पास भी बड़ी एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन होती है ये आपके सामने डॉक्यूमेंटर जिस वक्त स्क्रीन पर भी चल रहा है ये दो हज़ार सात आठ नौ दस कि जो जनोर था जो रिजीम थी शहबाज शरीफ साहब की उस दौर के अंदर डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट सक्रूटनी कमेटी डीडीएससी उसके अप्रूव करदा उस दौर के बनाए हुए जनाब ये सकूल है सबसे ज़्यादा इमरान खान साहब आपने जिस क्वेश्चन के ऊपर धूम मचाई शोर मचाया अपने डोले फुला कर जनाब आपने इस अंदाज से उस सवाल को प्रोपोगेट किया और उस इशू को जैसे वजीरा पंजाब सरदार उस्मान बुजार साहब पाकिस्तान के किसी बहुत बड़े बिलेर के साथ मिल के बिल्ला माजल्ला टैक्सों का पैसा आवाम के पैसे में जनाब लूट मार के जनाब मस्तखब हो रहे हैं और अपनी महकमाना कार्रवाई अपनी वज़ी अल्लाह पंजाब की जो जिम्मेदारियाँ हैं उसमें नौजबिल्लम माजिल्ल ख्याल के मृतखब हो रहे हैं उसमें आपने बड़ा शोर किया कि लाहौर रिंग रोड उसका एस एल थ्री जो उसका जो प्रोजेक्ट है उसके हवाले से कहा कि यकदम या याक या या जुम्बलम या एक फ़ोन के ज़रिए से वजीरला पंजाब सरदार ऊमान बुजार साहब ने वो एस एल थ्री का प्रोजेक्ट फौरी तौर पर रुकवा दिया मैं हैरान हूँ आपकी सोच पे भी आपकी अप्रोच पे भी आपकी इंफॉर्मेशन के ऊपर भी आपकी सेंसिबिलिटी के ऊपर भी हकीकत यह है कि 9 अक्टूबर 2018 को मोहतरमा जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने आई सी ए वन फोर थ्री नाइन टू जीरो वन सेवन इसका डॉक्यूमेंट साइट पर चल भी रहा है इस वक्त वो आप पढ़ सकते हैं आपको दोबारा मैं बता दूँ के 9 अक्टूबर 2018 को इंटर कोर्ट अपील आईसीए डैश वन फोर थ्री नाइन वन फोर थ्री नाइन ओबली टू जीरो वन सेवन इसके तहत मुख्तार जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने स्टे दिया जो आज तक मौजूद है ये वो आपके सारे सवालात और उनके मैंने आपके सामने जवाब बात रख दी इमरान खान साहब मैं आपको साहब साहब कह के मुखातब कर रहा हूँ हालांकि आपने अपनी हर वीडियो के अंदर जिस तरीके से पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे के इंतहाई नफीस हलीम मतीन और इंतहाई बाखलाक और बाकिरदार इंतहाई मिलन नसाद फ़र्द सरदार उस्मान फुजदार साहब के हवाले से जो अल्फाज अदा किए उनको मुखातब करने के वो एक खानदानी फ़र्द नहीं कर सकता मैं आपको बड़ी क्लियर बात बता दूँ और हम तो पॉलिटिशियन है आप तो अपने टीवी चैनल के अंदर तो बड़ा क्रिटिसिज्म करते हैं जी कि जनाब आप सियासतदान एक दूसरे को महातब और एक दूसरे की इज्जत और ये वो तो आप अपने किरबान के अंदर भी तो झांक लें आप तो एक एंकर हैं आपने तो कलम उठाया हुआ है और जिसने तो कलम हाथ में उठाया हो उस पर ऊपर तो जिम्मेदारी ज़्यादा बनती है तो खुदा का वास्ता है अपना अंदाज तहातु जो है ना वो एक तहजीब याफ्ता रखें अगर आपने ये हरकत करनी भी है आपने ये इल्जाम लगाने भी हैं तो कम अज़ कम एक तहजीब के दायरे के अंदर किसी को महातब करके करें बाकी हमारे पास तमाम हक महफूज हैं हम आपके खिलाफ अदालत के अंदर भी जा रहे हैं हम आपके खिलाफ तमाम लीगल कोडल फॉर्मेलिटीज आपके अंदर तो जरूरत नहीं हुई हालांकि फर्ज आपका बनता था आपने सिर्फ सोशल मीडिया के बाजार में उछल कूद की आपने जो रियल एक हक हाँ और सच के ऊपर मबनी एक सहाफ़ी का या कोई इंसान का फर्ज बनता था वो फर्ज आपने पूरा नहीं किया आपने क्या किया वो क्या कहते हैं वो मोनिटाइजेशन जो आजकल यूट्यूब और सोशल मीडिया के ऊपर है कि अपनी किसी की इज्जत उछाल कर अपनी यूट्यूब की रेटिंग बढ़ाकर आपने डॉलर कमाने की कोशिश की है कि आपके पास पैसा आए मैं ये समझता हूँ कि यह इंतहाई तीसरे दर्जे की हरकत है कि अपने डेढ़ पाओ के गोश्त के पीछे किसी की पूरी भैंस जाना आप ज़िबा करने की कोशिश करें अपने चंद डॉलर कमाने के, के लिए यूट्यूब के ऊपर आपको व्यूअरशिप मिलेगी जितनी ज़्यादा व्यूअरशिप मिलेगी उतने आपके पास डॉलर्स आएंगे पैसा आएगा ये नहीं आपने देखा एक तहजीब याफ्तर एक अच्छे जर्नलिस्ट की हैसियत से एक अच्छे इंसान की हैसियत से आपने ये सोचता गवारा नहीं किया कि किसी की इज़्ज़तदार आदमी की इज़्ज़त का जलाजा निकाल के अगर आपके यूट्यूब की रेटिंग बढ़ेगी और उसका आपको डॉलर और आपको पैसा आएगा तो मैं ये समझता हूँ कि एक अच्छे शरीफ उल्ल दीनदार दीनदार तो दूर की बात एक दुनियादार फर्द का भी जाना ये एटीट्यूड नहीं होता तो ये अदालत में आप नहीं जा रहे अदालत में इंशाल्लाह हम जाएंगे वहाँ फिर फिर सारे आपके सवालों जवाब एक अदालती प्रोसेस के तहत भी होंगे मेरी आपसे गुजारिश है मुझे उम्मीद है कि आप इज्जत और बेइज्जती का इसको इशू बनाने के बजाय आइंदा आप इन चीज़ों से तोबा तायब होंगे और सिर्फ उस्मान बुजार साहब नहीं किसी भी फ़र्द के हवाले से इस अंदाज़ से अपनी अदालत सजा कर जो है वो फैसले देने की कोशिश नहीं करेंगे बहुत शुक्रिया